आपके पास पड़ोस में कुछ ऐसा महसूस करें कि किसी को इस प्रकार की आवश्यकता करवाएं या सीधा हमारे पास भेजें कि उन्होंने सभी जनपदों में खूब प्रचार प्रसार करवा करके अच्छे ढंग से ढूंढ ढांड करके जो विकलांग पाए गए हैं उनके प्रमाण पत्र बनवाने के लिए कैंप लगाया। और एक नरेंद्र मोदी साहब ने सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के माध्यम से देश में सशक्तिकरण की योजनाओं को सक्षमता से पूरा कर। विकलांगता में केवल गाड़ी घोड़े देने से ही काम नहीं चलता है, तो हमने प्रशिक्षण भी देंगे, पोषण ट्रेनिंग भी देंगे और ट्रेनिंग के बाद उनको हमारे यहाँ वित्त विकास निगम में अनुसूचित जाति में उपलब्ध कराकर कारोबार करने के लिए भी उनको अवसर प्रदान करेंगे। मैं सोचता हूँ ये सब अगर आपके पास पड़ोस में कुछ ऐसा महसूस करें कि किसी को इस प्रकार की आवश्यकता करवाएं या सीधा हमारे पास भेजें कि उन्होंने सभी